Kelangan Ferry. दोस्तों क्रेन मशीन खड़े थे ये जवान लोग बड़े पे ये देखो एक्सीटर लाइन दे खड्डा ये ऊंचा नहीं भाई वो तो 2 फुट है सारे बच्चे थे 1 फुट 2 फुट खड्डा जो लगने जी वो तो 1.5-2 फुट खड्डा ने को ये से ऊंचा सरवाना भी थी बात ये टायर जहाज लगे हां चलो झटका के ना भाई से निगाह है हां चक्का वो हमरा का वीडियो कथई बना के वो होते सारा देखो नहीं हो गई या चिंता नहीं हो नीन है जहाँ झिक्का लगी ने